अगर आपके पास आईक्यू का 9 सीरीज़ का कोई सा फ़ोन है, तो उसके अंदर सिस्टम साउंड कैसे बंद कर सकते हैं? यानी कि आपका जो भी टच करते हो उसका साउंड आता है, या चार्जिंग लगाते हो तो उसका साउंड होता है, या कुछ भी नंबर-वंबर कुछ भी मिलाते हो तो उसका साउंड आता रहता है, कुछ इस तरह से। तो उसको बंद या ऑन करने के लिए आपको जाना होता है सेटिंग में। सेटिंग में जाएँगे तो यहाँ पे आपको दिख जाता है साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पे आपको टैप कर देना है। टैप करेंगे नीचे की साइड जाएँगे तो यहाँ पे आपको दिख जाता है अदर साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पे आपको टैप कर देना है। अब यहाँ पे ही सारा जो भी टोन होता है या साउंड होता है यहाँ पे ही शो कर जाता है। तो जैसे कि डायल पैड, यानी कि जब भी आप किसी के नंबर को मिलाते हो तो इसका एक आवाज़ आता है। अगर इसको आप बंद करना चाहेंगे तो ऐसे बंद कर देंगे। आप कोई भी नंबर मिलाएँगे, कोई भी इसका साउंड नहीं आएगा। बाकी यहाँ पे दूसरा दिया जाता है ये वाला ऑप्शन, स्क्रीन लॉकिंग साउंड, यानी कि जब भी आपका फ़ोन लॉक होता है और जब ऑन होता है, तो अलग से साउंड टोन या जो भी बजता है, उसको अगर लगाना चाहते हैं तो लगा दीजिएगा, बंद करना होगा तो ऐसे बंद कर देंगे। लेकिन मेरे इससे लिए ये इम्पोर्टेंट है कि आप चार्जिंग साउंड ज़रूर से ज़रूर ऑन करके रखिएगा, क्योंकि इससे ये पता चल जाता है कि आपका फ़ोन कनेक्टेड है चार्जर से या नहीं है। जैसे ही आपका वाइब्रेशन होगा या चार्जिंग होगा, साउंड लगेगा, ऑटोमेटिकली आपको पता चलेगा कि हाँ यार, फ़ोन कनेक्टेड हो गया चार्जिंग से, तो इसको इनेबल करके रखिएगा। बाकी ये होता है टच साउंड, यानी कि किसी भी चीज़ को टच करते हो तो कुछ अलग से साउंड आता है, तो अगर उसको भी बंद करना होगा तो यहाँ से ऐसे बंद कर लेंगे। बाकी स्क्रीन कैप्चर, यानी कि जब भी आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करो या स्क्रीनशॉट लो, कुछ भी लेते हो तो ऑटोमेटिकली आपके साउंड आ जाती है, ठीक है? बाकी कभी-कभी ऐसा होता है कि आपका कीबोर्ड का साउंड होता है, इस तरह से कीबोर्ड का साउंड आता रहता है, तो उसको बंद करने के लिए आपको इस पे जाना होता है। इस पे दिख रहा होगा ये वाला ऑप्शन, अगर आपको लगाना होगा साउंड कीबोर्ड का तो इस पे टैप करेंगे, तो यहाँ पे आपको दिख जाता है साउंड ऑन की प्रेस, इस पे आपको टैप करके इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद आप कुछ भी टाइप करेंगे, तो इस तरह से आपका साउंड आता रहेगा। तो इसको अगर बंद करना है तो वापस इस पे टैप करना है, यहाँ पे चले जाना है और यहाँ पे नीचे की साइड जाएँगे तो ये वाला ऑप्शन दिखेगा, इस पे आपको बंद कर देना है। बंद करने के बाद अब क्या होता है, कभी-कभी आप फ़ोटो लेते हो तब भी आपका कैमरा का साउंड आता रहता है। तो इसको भी बंद करना है तो आपको यहाँ पे जाना होगा, सेटिंग पे, यहाँ पे मोर सेटिंग दिखेगी, इस पे आपको टैप कर देना होता है। टैप करने के बाद कुछ इस तरह से आएगा, यहाँ पे आपको दिख जा रहा होगा कैमरा शटर साउंड, अगर ये आपका ऑन होगा तो ऐसे आप बंद कर देंगे, ठीक है? मेरा पहले ऑफ था, मैंने ऑन कर दिया। अब क्या होगा कि आप कोई भी फ़ोटो लेंगे, ऑन करने के बाद तो साउंड आएगा, अगर जैसे ही आप इसको बंद कर देते हो, आपका साउंड बंद हो जाता है, ठीक है? तो यहाँ से आप सारी के सारी सिस्टम साउंड को बंद कर सकते हो। तो अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।